इसी कफ सिरप मामले को लेकर अब केंद्र सरकार भी अलर्ट मोड पर आ गई है। बाकायदा शाम 4 बजे केंद्रीय स्वास्थ्य सचिवों की बैठक बुलाई गई है और सभी राज्यों के स्वास्थ्य सचिव इस बैठक में शामिल होंगे। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, अब केंद्र सरकार भी इस मामले को लेकर बेहद गंभीर नजर आ रही है। पल्लवी झा जुड़ गई हैं ज्यादा जानकारी के साथ, मेरी सहयोगी। पल्लवी, अब केंद्र सरकार अलर्ट मोड पर दिख रही है, सभी राज्यों के स्वास्थ्य सचिवों की बैठक बुला ली गई। बिल्कुल, देखिए पूजा, अगर हम केंद्र सरकार की बात करें तो केंद्र स्वास्थ्य विभाग जो है पहले से ही इस मामले को लेकर काफी ज्यादा गंभीर था और आप जैसे कि जानते भी हैं कि मल्टी डिसिप्लिनरी टीम जो है इसको लेकर के जांच कर रही थी, जिसमें आईसीएमआर, सीडीएससीओ, इसके अलावा एनआईवी पुणे और एम्स नागपुर जो है, ये सारी टीम जो है वो लगातार जांच कर रही है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आज शाम 4 बजे केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव जो है वो तमाम राज्य यूटी के साथ जो प्रधान सचिव है, स्वास्थ्य सचिव है और साथ ही साथ ड्रग कंट्रोलर, उन तमाम लोगों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जोड़ा जाएगा और जो ये मामला सामने आया और जिस तरीके से बच्चों की मौत हुई है उसको लेकर के बड़ी चर्चा होने जा रही है और उसके बाद भी ये कहा जाएगा कि हो सकता है कि इसके बाद बड़े एक्शंस भी आपको दिखे। लेकिन एक चीज यहाँ पर मैं पूजा कहना चाहूंगी, बेशक बड़ी कार्रवाई हुई है, डॉक्टर को गिरफ्तार कर लिया गया है, कंपनी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर लिया गया है, लेकिन एक बड़ा सवाल ये है कि जो ड्रग कंट्रोलर है स्टेट का, खास करके मध्य प्रदेश का, उन्होंने भी सैंपल्स कलेक्ट किए थे, लेकिन उस सैंपल्स के रिपोर्ट अभी तक नहीं आए हैं। जबकि हैदराबाद, माफ कीजिएगा, तमिलनाडु में जो सैंपल्स भेजे गए थे उसके रिपोर्ट के आधार पर ही ये एक्शन लिया गया है। और जब हम बात करते हैं कॉन्टैमिनेशन की, जब हम बात करते हैं कि मिलावट हुई है, तो कहीं ना कहीं इसमें ड्रग अथॉरिटी यानी कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी जो होती है उनकी जवाबदेही भी उतनी ही बड़ी हो जाती है कि आखिर ये दवा कैसे सुविधा केंद्र में या किसी भी मार्केट में या किसी भी डॉक्टर के पास कैसे पहुंच रही है। तो एक ये बड़ा सवाल है और ऐसे में राज्य सरकार पर भी ये जिम्मेदारी है कि जिस तरीके से सैंपल कलेक्ट किए गए हैं उस सैंपल के रिपोर्ट्स भी जल्द से जल्द सामने लाए जाए, क्योंकि बहुत सारे सैंपल्स के लिए ये शुरुआत में कहा गया था कि जो डाई इथिलीन ग्लाइकॉल और या फिर इथिलीन ग्लाइकॉल जो है वो उसमें नहीं पाया गया है। लेकिन कुछ सैंपल जो तमिलनाडु भेजे गए थे वहां से क्लियर हो गया कि जो परमिसिबल लिमिट है उससे वो काफी ज्यादा मात्रा में, और इसी वजह से बड़ी कार्रवाई हुई है। आपको मैं यहाँ पर ये भी बता देती हूँ कि ये जो 2 एलिमेंट है ना, ये बहुत ही खतरनाक है और ये सीधे किडनी पे असर करते हैं। इसका काम क्या होता है कि कोई भी मेडिसिन है उसको सिरप के फॉर्म में लाना, यानी कि जब हम इस तरीके के सब्सटेंस का इस्तेमाल करते हैं जो बहुत सस्ता होता है, और बेसिकली मैं आपको ये बताऊं कि ये जो सब्सटेंस है ये आपको पेंट में जो ब्रेक ऑयल्स होते हैं उनमें ये सारी चीजें पाई जाती है, और चूंकि बहुत सस्ता होता है इसीलिए कई बार इस तरीके का इस्तेमाल होता है। तो कहीं ना कहीं देखिए कार्रवाई हुई है, बड़ी कार्रवाई हुई है, आने वाले वक्त में और भी बड़ी कार्रवाई होगी, लेकिन स्टेट जो ड्रग अथॉरिटी है उसके लिए भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं। और ऐसे में आने वाले वक्त में किस तरीके से केंद्र सरकार जो है वो एक्शन लेती है, केंद्र सरकार क्या कुछ आगे गाइडलाइंस देती है। हालांकि डीजीएचएस की तरफ से बहुत सारी गाइडलाइंस दी गई कि 2 साल से कम उम्र के बच्चे को नहीं देना है, 5 साल से कम उम्र के बच्चे को अगर देना भी पड़ रहा है तो आप डॉक्टरों के सलाह के मुताबिक देंगे। और एक चीज और मैं आपको बता देती हूँ कि देखिए मौसम बदल रहा है और ऐसे में कफ खांसी ये सब तमाम चीजें होंगी। हम क्या करते हैं, हम कफ सिरप तो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमारी जो गलतियां होती हैं कि ये कि आपने कफ सिरप कितना लिया, कितना टेबल स्पून लिया, कितना आपको पीना था। और बच्चों की खासकर बात करें तो बच्चों में ये वैरी यहाँ पर जो है सीधा सीधा इस तरह के कफ सिरप्स को लेकर सरकारी योजनाओं पर भी तो सवाल उठ रहे हैं ना, क्योंकि ये दवाएं भी तो सरकारी योजना के तहत निःशुल्क जो है मरीजों को दी जा रही थी। और ये मामला कोई अभी पिछले 1 हफ्ते या 10 दिन का तो है नहीं, 1 महीने से लगातार इस तरह के मामले ले रहे हैं। तो आखिर अगर यही जो एक्शन है पहले ले लिया जाता, जो आंकड़ा आज हम 11 उन मासूमों का बता रहे हैं, कम से कम वो तो ना बढ़ता। इसमें कोई दो राय नहीं है पूजा। देखिए बिल्कुल सही सवाल है और इसीलिए मैंने ये कहा कि अगर हम स्टेट की बात कर रहे हैं तो स्टेट में जो ड्रग अथॉरिटी है उनका ही ये काम होता है कि आप ये चेक करें कि आप जो मार्केट में मेडिसिन अलाउ कर रहे हैं या सिरप अलाउ कर रहे हैं उसमें किसी तरीके का कॉन्टेमिनेशन तो नहीं है, क्योंकि उन्हीं का काम होता है जांच करना कि जब दवा मार्केट में आएगी उससे पहले तमाम प्रक्रियाओं से वो दवा जानी चाहिए। तो कहीं ना कहीं गलती तो हुई है और ऐसे में ये कार्रवाई भी होगी आगे। जैसा मैं अभी आपको कह रही हूँ कि ये जो बैठक होने जा रही है, इस बैठक
बैठक में ये तमाम मुद्दे आएंगे और इन मुद्दों पर ही आगे की जो रणनीति है वो तैयार होगी और एक्शन होगा। फिलहाल डॉक्टर और जरूर जो है फार्मा कंपनी पे ये कार्रवाई हुई है, लेकिन आने वाले वक्त में ये तय किया जाएगा कि जो स्टेट में ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी है वो किस तरीके से संचालन कर रहे हैं, कौन कौन सी दवाइयों को लेकर क्या एक्शन करते हैं। बिल्कुल, मामला ये डॉक्टर या ड्रग संचालक कंपनी से ही नहीं जुड़ा होगा और भी जो है कितना ये मामला बड़ा हो सकता है। अब धीरे धीरे जब रिपोर्ट सामने आएगी, एक्शन लिया जाएगा, उससे और जो है खुलासे होते नजर आएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका पल्लवी इस तमाम जानकारी के लिए।